छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, बस। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये मैडम हमारे पास आए थे बैक पेन का शिकायत लेकर के, और 2 साल पहले भी हमने इनका ट्रीटमेंट किया था। उस समय भी एमआरआई हुई थी, तो डॉक्टर्स ने सर्जरी के लिए बोला था। देयर वाज दिस बल्ज इन हर्निएशन बिटवीन L4, L5 एंड L5, L1। अभी दोबारा से कुछ शिफ्टिंग वगैरह, इनका ट्रांसफर वगैरह चल रहा था हस्बैंड का, तो उसमें शिफ्टिंग में कुछ हैवी वेट इधर उधर किया, उसके दोबारा इनको डिस्बल्ज हो गया। और ये बाहर रहते हैं, यहाँ भी लखनऊ में आकर के दोबारा से एमआरआई कराई, और एमआरआई में वापस से टीयर आया हुआ है, और अभी हम कुछ टाइम से इनका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। अभी काफी बेटर हो गए पहले से। आज हम इनका एक फीडबैक वीडियो हम देना चाह रहे हैं। थोड़ा अपने बारे में बताइए मैडम, कैसे क्या हुआ आपको? एक्चुअली जब मैं अभी वापस आई हूँ तो मतलब मैं चलने की हालत में नहीं थी। इतना पेन था कि मतलब मैं चल नहीं पा रही थी, वॉशरूम जाना भी मुश्किल हो रहा था। और सर से मैंने ट्रीटमेंट लिया है, उसके बाद से काफी आराम, मुझे 1 हफ्ते में ही आराम काफी मिल गया। मतलब पेन बिल्कुल चला ही गया है। और बाकी जो हूँ आपके सामने। कोई मेडिसिन, पेन किलर, स्टेरॉइड हमने दी आपको? नहीं, कोई मेडिसिन नहीं। तो अभी इसके पहले भी डॉक्टर्स ने आपको सर्जरी के लिए बोला था, और पहले भी हमने ट्रीटमेंट किया था आपका। अभी भी वापस आप बिना सर्जरी के और बिना मेडिसिन के अपना काम कर ले रही हैं, ठीक है, अच्छे से। तो ये जो एक्सपीरियंस आपको मिला हमारे सेंटर पे, वो कैसा रहा? एक्सपीरियंस तो सर वास्तव में बहुत अच्छा है। वास्तव में बहुत अच्छा है यहाँ का, कि मतलब एकदम फ्रेंडली की तरह बिहेव करते हैं सर, और आपको मतलब वो उस तरीके का फील नहीं होने देते हैं। और विदाउट मेडिसिन आपको ही इतना आराम मिल जाएगा कि आप आगे सर्जरी के लिए और या किसी और चीज के लिए सोचेंगे नहीं, इधर उधर भागेंगे नहीं। बहुत अच्छी बात है मैम। एक परमिशन चाहिए क्या वीडियो दूसरे कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट बोलते हैं, और अभी ये बहुत ज्यादा एडवांस चीजों में से आ रहा है। तो अभी हम मैडम का कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करने जा रहे हैं। दैट इज वेरी एडवांस टेक्निक, और बहुत अच्छे रिजल्ट, इसके इमीडिएट रिजल्ट हैं। मैं सर्टिफाइड हूँ। और हम अभी मेजरमेंट देखेंगे मैडम का भी। रिलैक्स रखिएगा, आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। राइट लेग में शॉर्टनिंग हो रखी है, और इसको हम देखते हैं तो हियर इज सम डियर फील नेगेटिव आ रहा है। नेक एक तरफ करिएगा मैम, रिलैक्स। नेक दूसरी तरफ करिए, आराम से, ठीक है। नेक बीच में करिए, मैडम का पीआई इलियम है राइट साइड का, इसका हम मेजरमेंट करके देंगे। इसके साथ साथ मैडम का नेक भी इन्वॉल्व है। आप इस तरफ गर्दन करके लेटेंगे मैम, इधर सर करके, इधर पैर करके लेटेंगे। करो करो, इधर दो भाई। नीचे का पैर सीधा रखिए, ऊपर का पैर मोड़ेंगे, एकदम आराम। आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स। रिलैक्स रखिए, एक लंबी सांस छोड़िए, बस। पेट का बल लगे, नेक एक तरफ कर लीजिए, रिलैक्स छोड़िए, एक लंबी सांस छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, बस। ऐसे कि स्पाइन भी पूरा टाइट हो रखा है, स्टिफनेस बहुत ज्यादा है। रिलैक्स, गर्दन हिलाएंगे नहीं, एक लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, बस। करवट लेके उठिए, थोड़ा वॉक करके आएंगे। पोस्ट ट्रीटमेंट जो हमने 1 से 2 मिनट का ट्रीटमेंट किया है, सिर्फ 1 से 2 मिनट का ट्रीटमेंट करते हैं। हम कोई मोडेलिटीज भी अभी नहीं यूज किए, और हम कोई पेन किलर, स्टेरॉइड नहीं यूज करते। पोस्ट ट्रीटमेंट बताइए मैम, कैसा एक्सपीरियंस है आपका? सर ने सब अभी जो किया है उसके बाद से मतलब काफी रिलैक्स मिल गया। जो लंगड़ाहट आ रही थी वो अभी काफी कम है, ना के बराबर है। चलिए, बहुत बढ़िया। थैंक यू डिवाइन टेस्ट।